नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है एकांश और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल राइडर एकांश। उम्मीद करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे दोस्तों। जैसा कि आपको पता ही है, जिनको जो मेरे सब्सक्राइबर्स हैं उनको पता है, और जो मेरे सब्सक्राइबर्स नहीं हैं, जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, तो उनको तो नहीं पता होगा। खैर, मैं बता देता हूँ कि मैंने GoPro हीरो 8 ब्लैक ले लिया है। अभी कुछ टाइम पहले ही मैंने इस कैमरे को लिया था। 32,500 रुपये का मुझे ये कैमरा पड़ा था। अभी जैसा आपने वीडियो का टाइटल देखा होगा कि इसके अंदर जो है वीडियो क्वालिटी तो बहुत अच्छी है, लेकिन इसमें विंड ब्लास्ट की जो नॉइज़ है वो बहुत ज़्यादा आ रही है। व्लॉगिंग प्रॉपर तरीके से नहीं हो पा रही, मतलब अगर मैं कुछ बोलता हूँ तो वो क्लियर नहीं इसमें आ पा रहा। अभी हम कुछ इसमें जुगाड़ करने वाले हैं। देखो, मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे ये आप देख रहे हैं, ये जो छेद देख रहे हैं आप, ये है इसका इंटरनल माइक, और एक यहाँ पे भी है ये छोटा सा, ये भी है इंटरनल माइक। तो अभी इसमें हम कुछ जुगाड़ करेंगे। ये जो जुगाड़ भी मैं आपको बता देता हूँ क्या है। फॉर्म होती है, फॉर्म पतली वाली, वो इसके ऊपर चिपका देंगे। 3 लेयर इसके ऊपर चिपका देंगे, 3 लेयर इसके ऊपर चिपका देंगे। ये जो जुगाड़ है ये मैंने यूट्यूब की वीडियोज़ में देखा है काफ़ी सारी। तो देखते हैं ये जुगाड़ कितना कारगर है कितना नहीं। तो बाकी चलो ट्राई करते हैं। एक बार ट्राई करने में क्या जा रहा है, क्या पता कुछ अच्छा हो जाए। हमारे पास ये पतली वाली फॉर्म है, और ये फेविकॉल और एक ही कैंची, ठीक है। तो अभी हम पहले इसको छोटे छोटे पीस में काट लेते हैं ताकि ये इसके ऊपर चिपक जाए, क्योंकि काफ़ी बड़ी है। ये हमने 4 पीस इसके काट लिए हैं, और इन चारों को अब हम क्या कहते हैं, यहाँ पे और यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। एक एक करके पेस्ट करते हैं। तो हाँ जी भाइयों, अब टेस्ट करते हैं इसकी वॉइस क्वालिटी की, वॉइस कैसे रिकॉर्ड हो रही है। अब इसमें फॉर्म तो मैंने आगे लगा लिया है, जुगाड़ कर लिया है। अब इसमें आवाज़ कितनी रिकॉर्ड हो रही है और विंड ब्लास्ट कितना रिकॉर्ड हो रहा है ये चेक करना पड़ेगा। अभी तो 55-50 के समथिंग स्पीड पे चला रहा हूँ, तो अभी तो क्लियर ही आ रही होगी जहाँ तक है मेरे हिसाब से। कुछ ना कुछ तो फ़र्क पड़ेगा ही। मैं वाइज़र बंद करता हूँ तो आवाज़ थोड़ी सी कम रिकॉर्ड होती है, क्योंकि आवाज़ जो है वाइज़र की वजह से रुक जाती है, दब जाती है आवाज़ थोड़ी सी। तो जितनी रिकॉर्ड होनी चाहिए वो उतनी होती नहीं है। इसका माइक वगैरह लेने के लिए तो भैया कम से कम आपके पास 6-7 हज़ार रुपये होने चाहिए, क्योंकि GoPro के लिए तो अडेप्टर और माइक, पहले अडेप्टर लो फिर माइक लो, 10 झंझट है यार। मतलब जैसे फ़ोन में होता है आईफोन, उसकी हर एक चीज़ महंगी होती है, छोटी छोटी चीज़ें भी महंगी होती है बहुत ज़्यादा। इसी तरीके से ये एक्शन कैम के अंदर GoPro जो है वो आईफोन जैसा ही है। इसकी भी हर एक चीज़ बहुत मतलब महंगी होती है, और अलग से नहीं, मतलब अलग से ही मिलती है। किसी और चीज़ की यूज़ नहीं कर सकते इसके अंदर। 73 मैं अपने SD कैम में एक्सटर्नल माइक यूज़ नहीं करता था, क्योंकि उसमें लग ही नहीं सकता एक्सटर्नल माइक। उसके इंटरनल माइक से ही रिकॉर्ड होती थी, जो भी ऑडियो रिकॉर्ड होती थी। बस वैसे भी हो जाए ना तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है। बाकी जब पैसे होंगे, अपना बजट होगा, तो इसका माइक भी और अडेप्टर भी ले लिया जाएगा। अभी फ़िलहाल के लिए जो जुगाड़ मैं करना चाह रहा हूँ वो हो जाए तो अच्छी बात है। वाइज़र बंद कर लेता हूँ। वाइज़र खोल के चलाता हूँ तो धूल मिट्टी आँखों में जाती है, बहुत ज़्यादा दिक्कत कर देती है। और आप हाईवे देखो, क्या हाईवे बना हुआ है। लेकिन हमें साइड में से ही चलना है, ऊपर जाएंगे तो कट वगैरह यहाँ पे मिलना तो मुश्किल है थोड़ा सा। ये था ये जो आप देख रहे हो ना सड़क, ये सारे खेत थे पहले, ये सड़क हो गई, ये घर जितने भी बने हैं, दीवार वगैरह। और यहाँ पे हम पहले तो करेंगे सैडलिंग। तो ये सब यहाँ पे खेत था,
सब काट काट के खेत को हटा दिए और घर बना दिए। ये देखो यहाँ पे भी अभी कुछ खेत बाकी हैं और यहाँ पे ये बिल्डिंग बन गई। पता नहीं क्या करते हुए जा रहे हैं लोग, खेतों को काटते जा रहे हैं और बिल्डिंग बनाते जा रहे हैं और कह रहे हैं कि तरक्की कर रहे हैं। भैया तरक्की नहीं, बर्बादी कर रहे हो ये। ऑफ रोडिंग करने का एक अलग ही मज़ा है। खड़े होकर चलाने में भी मज़ा आता है भाई साहब। खड़े होकर अगर आप ऐसी जगहों पे बाइक चलाते हो तो कमर पे आपके धचके नहीं लगते, आप सेफली बाइक चला सकते हो, दिक्कत नहीं होती। लेकिन बैठ के आप चलाओगे तो धाप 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 भाई साहब, बिल्कुल बैकबोन की जो बैंड बज जाती है। ये देख रहे हो सारे खेत थे यहाँ पे, ये सब खेत, मतलब क्या कर दिया लोगों ने। यहाँ पे ये कूड़े का ढेर बना दिया, ये कॉलोनी बन गई। क्या होगा यार आगे जाके, कुछ समझ नहीं आ रहा। ये मैं आ गया हूँ रेलवे फाटक की तरफ। ये चलो खुला है। मेरे को तो गाज़ियाबाद का सबसे अच्छा जो एरिया लगता है वही लगता है कवि नगर और एक राजनगर। भाई यहाँ पे मतलब इतने खुले खुले घर हैं, बड़े बड़ी कोठियाँ हैं भाई साहब। और इतना शांत माहौल है ना यहाँ का, और कहीं का नहीं होगा भाई। क्या आलीशान घर है भाई। ये जो मैंने फॉर्म लगाया था इसने बहुत अच्छे तरीके से काम किया है। मतलब ऐसा भी नहीं कि बहुत ही अच्छी रिकॉर्डिंग हुई है, कुछ ना कुछ हल्की फुल्की तो इसमें दिक्कत आई है, मतलब विंड ब्लास्ट आया है, बट इतना नहीं आया जितना पहले आ रहा था। मतलब मेरी जो वॉइस है वो पूरी मतलब क्लियरली सुनाई दे रही है, बस हाँ हाई स्पीड में थोड़ी सी कम सुनाई दे रही है, उसका भी करना पड़ेगा जुगाड़ कुछ ना कुछ। बाकी अभी के लिए तो बहुत अच्छा जो है ये सेटअप रहा है। और जल्दी कोशिश करूँगा कि मैं इसका जो वो है होता है माइक वो भी ले लूँ और अडेप्टर भी ले लूँ, और ताकि जो इसकी वॉइस क्वालिटी है वो और अच्छी हो सके। तो दोस्तों अगर आप लोग नए हैं मेरे चैनल पे तो आप सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा, और मेरी जो ये वीडियोज़ है ये अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर कीजिएगा। मेरे सब्सक्राइबर्स बढ़वाओ यार, ठीक है, सपोर्ट करो अपने भाई को। जब तक सपोर्ट नहीं करोगे तब तक मैं कैसे आगे निकलूँगा यार। तो शेयर करो जितने में भी आप शेयर कर सकते हो दोस्तों में। तो चलो मिलते हैं अगले किसी व्लॉग में। बाय बाय, धन्यवाद, अपना ध्यान रखिए, बाय।